सिर्फ पढ़ाई करने से तुम राजा नहीं बन जाओगे। ये वीडियो किसी को बुरा लगे तो माफ करना, जो रियलिटी है वो मैं बताऊंगा। अगर तुम पढ़ाई इसीलिए कर रहे हो कि पढ़ लिख कर एक बार नौकरी लग जाए तो लाइफ सेट है, तो ये सोच तुम्हारी बहुत गलत है। पढ़ाई इसलिए की जाती है ताकि दिमाग विकसित हो सके, अच्छा क्या है गलत क्या है इसकी पहचान कर सके। इसलिए जो टॉपर स्टूडेंट होता है वह नौकरी के पीछे भागते हैं, जो मीडियम स्टूडेंट होता है वो बिजनेस के रास्ते पर। बिल गेट्स को जानते हो, इसके स्कूल में जो टॉपर स्टूडेंट था वो आज इसके कंपनी में काम करते हैं। अगर तुम्हें सच में ड्रीम पूरा करना है तो बिजनेस के रास्ते पर आना ही पड़ेगा, और एक दोस्त समझकर फॉलो कर लो, जिंदगी में बहुत आगे ले जाऊंगा। धन्यवाद।